ये क्रैब एग तो वेनम टेरेंटुला के फ्लेवर से पूरी तरह भरा हुआ है। टेस्टी और जूसी भी है। इसमें हर एक चीज का टेस्ट बहुत अच्छे से आ रहा है। ये राइस के साथ तो और भी अच्छा लग रहा है। मुझे ये पसंद आया। ये कितना अच्छा है। मैंने इसके फ्लेवर्स को एनहांस करने के लिए मेयोनेज और लेमन जूस का इस्तेमाल किया है। गरम है, बहुत गरम है। गरम है पर टेस्टी है। ध्यान से खाओ। स्प्रिंग रोल्स खाते हुए अपना मुंह मत जला लेना। और मेरे लिए अगर हम क्रैब्स की बात कर रहे हैं तो मुझे ये ऐसे पसंद है। ग्रिल्ड क्रैब। हाँ, माना कि ये क्रैब्स नहीं है, लेकिन इनको हम एक तरह से क्रैब बोल सकते हैं। सुनो, तुम अभी भी कुछ छिपा रहे